हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापाजी टेक्नो। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं ओप्पो A3X 5G फ़ोन के बारे में। तो देन दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है कि हम अपने फ़ोन में लॉकिंग साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करें। जैसे कि दोस्तों, आप अपने फ़ोन को जब भी आप अपने डिवाइस को लॉक करते हैं और देन आपको एक साउंड आता है, तो उस साउंड को आप बंद कैसे करेंगे, तो आज की वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को नहीं दीजिए, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों, सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ हमें साउंड इन वाइब्रेशन वाला ऑप्शन शो होता है, तो इसे टैप कर देना है। देन टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद हमें कुछ ऑप्शन होते हैं कि हमें यहाँ एक मोर साउंड वाला ऑप्शन होता है, मोर साउंड वाला, तो इसे टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों, जैसे कि हम बात कर रहे थे लॉकिंग डिवाइस के बारे में, तो देन दोस्तों आपका जो सेकंड ऑप्शन शो हो रहा है, हमारे फ़ोन में तो लॉकिंग साउंड आता नहीं, तो देन ये सेकंड ऑप्शन ऑन रहेगा, तो इसको आपको ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद आप अपने फ़ोन को जब भी लॉक करेंगे तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली साउंड आपके फ़ोन का बंद हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में लॉकिंग डिवाइस साउंड बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।